नमस्कार मुलांनो लर्न मराठी अँड मॅथ्स मध्ये तुमचे स्वागत आहे चला तर आपण सुरू करूया मराठी ट्युटोरियल ला गेल्या सेशन मध्ये आपण प्रभात या कवितेची एक्सप्लेनेशन आम्ही तुम्हाला समजावलं कविता आपण आता प्रश्नोत्तर बघूया सुरू करूया ही कविता आहे कविता आपण मागच्या सेशन मध्ये पूर्ण वाचलेली आहे तो अपन आता प्रश्नोत्तर आने सुरू कर पेला प्रश्न है खाली प्रश्ना की एक का वाक्या उत्तरे लिया वन सेंटेन्स में आपको आंसर लिखना है कवि ने वर्णिले प्रभी प्रतिभा की प्रभात कूठे होना है वर्णिले मीन्स डिस्क्राइब की हुई सो कवि ने डिस्क्राइब किया हुआ प्रतिभा प्रभात कहाँ पे होने वाली है कवि ने वर्णिले प्रतिभा की प्रभात कला गुणांच क्षितिजावर होना है कला गुण कला मींस आर्ट गुण मीन्स टैलेंट हॉरिज़न तो ये जब हम आंसर लिखेंगे तो देखो कवि ने वर्णी ले ली पृथ्वी की यहाँ तक आपको क्वेश्चन से ही कॉपी करना है आपको बाय हाथ क्या करना है कला गुणांचा क्षितिजावर तो जहां पे मिनिमम स्पेलिंग मिस्टेक हो इसीलिए आप यहाँ से कवि ने वर्णी प्रतिबेजी प्रभात तक देख के कॉपी कीजिएगा कला कलाजा क्षितिजावर वो आप लिख के प्रैक्टिस कीजिएगा कि गु जो गुणांक का गु है वो कौन सा है पहला है नावर अनुस्वार है क्षितिज पक्षी और पहला है ओके रसव दीर्घ वो बड़ी मात्रा छोटी मात्रा नेक्स्ट कवीच्या मते व्यक्तित्वाच्या प्रयोगशाळेत कोणते गुण रुजतील व्यक्तित्व पर्सनॅलिटी प्रयोगशाळा लॅबोरेटरी सो so, कवीच्या मते व्यक्तित्वाच्या प्रयोगशाळेत ह्या पे सेम कॉपी करण्या अबाउट क्वेश्चन तत्वांचे प्रिन्सिपल सिद्धांत तत्वांचे गुण रुजतील प्रगतीची नव परिभाषा कोणती प्रगती मीन्स प्रोग्रेस नवपरिभाषा न्यू डेफिनेशन नवीन स्वप्ने नवीन आशा ही प्रगति की नव परिभाषा शब्दांचा गोलाती घेऊन चौकटी पूर्ण करा तो गोल मीन्स ये जो है उसमें जो लिखा है तो वहां पे ऐसे पूछा है सुंदर जग को सुंदर जग पसर सुन्स प्रेक्स फ्रेग्रेंस कशाचा किसका है अमूल्य शिकवान प्राइसलेस टीचिंग किसकी है कोना ची है पाया भरनी कशाची पाया भरनी मीन्स बेस बना रहे हैं तो ये है उसके क्वेश्चंस सुंदर जग फुला फूल पाखरांचे, छे पसरनारा सुवास आपुल की सा पाया भरनी अस्तित्वाची अमूल्य शिकवान गुरुजनांची कविचा कवितेचा आधारे योग्य पर्याय निवड़ा प्रश्न अ कला कारण क्षितिजा प्रति पहाट तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा ये एम सी क्यू है और वहां पे आंसर है कला गुण क्षितिजा पहाट उगवली कारण नव्या युगा नभात पसरले सो क्वेश्चन ऑप्शन नंबर थ्री इज करेक्ट कविचा मते मानवते चे युग मे मानवता मीन्स ह्यूमैनिटी सो तो इसमें से आंसर है भेद भेदा भेद नसले युग जहाँ पे रिलीजन कास्ट क्रीड कलर या कल्चर के बारे में कुछ भी हम डिफ्रेंशिएट नहीं करेंगे योग्य जोड़ा जुड़वा मैच करना है हमें अगत में है नव्या युगा प्रतिभा प्रभात पाया भर अस्तित्वित्व व्यक्तिमत्वा और गट में है, व्यक्ति है व्यक्तित्वा जड़न गड़न स्वतः अस्तित्व मजबूत करने नवनिर्मिति पहाट और नव्या क्षेत्र प्रयोगशाला और इसका मैचिंग है नवा युगा नवा नवनिर्मित पहाट प्रतिभेची पहाट नव्या विचारांच्या क्षेत्रात प्रयोगशाळा पायाभरणाची पायाभरणी अस्तित्वाची स्वतःचे अस्तित्व मजबूत करणे व्यक्तिमा व्यक्तिमत्वाची व्यक्तित्वाची जडण घडण नेक्स्ट अब यहाँ पे मैंने आ, आपका जो आंसर होगा वो थर्टी फोर्टी वर्ड्स के आंसर्स रहेंगे इसका मैंने मराठी आंसर तो दे ही दिया है पर नीचे इसका मीनिंग जो आंसर का मीनिंग है वो भी इंग्लिश में दे दिया है तुम्हारा शब्द लिहा तन सुदृढ़ मन विशाल या शब्द समूह तुम्हारा कहले अर्थ लिहा उत्तर तन सुदृढ़ शरीर तन मीन शरीर सुदृढ़ मीन मजबूत हेल्दी सुदृढ म्हणजे शरीर मजबूत व निरोगी झालेले आहे द बॉडी हॅज बिकम भरलेलं झालं आहे इट मीन्स द माइंड हॅज बिकम ब्रॉड थॉटफुल अँड अंडरस्टँडिंग शाळेत गुरुजनांकडून मिळणाऱ्या शिकवणीमुळे आम्हाला आमचं अस्तित्व अस्तित्व कळलं Because of the val valuable teachings from our teachers, we have understood our identity. Astatva identity. Shara manje Bhakti Matva Padavnachi Zaga Ahe. School is the place where personality is shaped. Ithe rose kahitari navin shikaila meto. Every day we learn something new here. Ithe means in the school, in this world. रामस्य आमसे शरीर तंदुरुस्त व मानी मन विचारांनी समृद्ध झालेले आहे अँड दैट्स व्हाई आवर बॉडी इज फिट एंड आवर माइंड इज फुल ऑफ गुड थॉट्स तो ये मीनिंग है ऊपर तन सुदृढ मन विशाल ये वर्ड्स का नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है तुम्हाला कळलेली कवीची प्रगतीची नवा परिभाषा स्पष्ट करा तो हमें इस कविता से कवि प्रोग्रेस का क्या न्यू डेफिनेशन है ये बताना चाहता है अच्छा विज्ञान आणि तंत्रज्ञानाच्या युगा आमचं शरीर तंदुरुस्त झालं आहे सो व्हाट इज सेज इन टुडेज एज ऑफ सायन्स अँड टेक्नॉलॉजी आवर बॉडी हैज बिकम स्ट्रॉंग अँड हेल्दी आमचं मन नवीन विचार स्वीकारत आहे आवर माइंड इज एक्सेप्टिंग न्यू आयडियाज अँड बिकमिंग ब्रॉडर इथे नवीन आदर्श व मूल्यांची शिकवण मिळत आहे वी आर लर्निंग न्यू आयडियल्स अँड व्हॅल्यूज हे विचार आमच्या शरीरात आणि मनात खोलवर रुजलेले आहेत दिस थॉट्स आर डीपली रुटेड इन आस त्यामुळे आमच्या मनात नवीन स्वप्न आणि आशा निर्माण होत आहेत Because of this, we are beginning to dream new dreams and have new hopes. His navin This is what I believe to be the new meaning of progress. So, this is the meaning of Uh Now, I have English meaning English meaning so that when you are by-hearting, you should understand. वेन यू आर रिमेंबरिंग दन्सर यु शुड अंडरस्टँड दारे भेद चला रे मानवतेच्या युगात या ओळीचा तुम्हाला कळलेला सरळ अर्थ लिहा मिटून सारे भेद चला रे मानवतेच्या युगात या ओळीचा अर्थ असा आहे की समाजात असलेले जाती धर्म रंग श्रीमंती गरीब या सारखे भेदभाव पूर्ण दूर के केले पाहिजे ओके दिस मीन्स दैट वी शुड रिमूव ऑल काइंड्स ऑफ डिस्क्रिमिनेशन फ्रॉम सोसायटी लाइक कास्ट रिलीजन वेल्थ कलर हे भेद समाजाची प्रगती थांबवतात दिस दिस डिफरेंसेस स्टॉप आवर सोसायटी एंड कंट्री फ्रॉम प्रोग्रेसिंग जर आपला देश प्रगत करायचा असेल तर एकत्र प्रेम समता आणि मानवतेचा मार्गावर चालले पाहिजे इसका मतलब यह है, है जर आपला देश प्रगत करायचा असेल तर इफ वी वांट टू मेक आवर कंट्री बेटर ओके तब वी मस्ट ऑल कम टुगेदर विथ लव इक्वालिटी एंड ह्युमनिटी कवि सांगतात की आपण भेद विसरून मानवतेचा युग सुरू करायला हवे The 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 poet says that we should forget all discriminations, all discriminations, divisions, and move towards the age of the humanity. पोएटी शुड फर्गेट लिहा। डिस्क्रिमिनेशन यमक डिविजनि लास्ट जो वर्ड होता है कविता का हर एक लाइन का तो नेक्स्ट लाइन का लास्ट वर्ड उसमें मैच करता है सो देखते हैं नभात मनोहर अस्तित्वाची युगात तो ये है नभात प्रभात मनोहर सुंदर अस्तित्वाची व्यक्तित्वाची युगात प्रभात अब देखो यहा इसमें भात और भात है न भात प्रभात मनोहर में सिर्फ लाश का रंग आया है सुंदर मनोहर अस्तित्वाची व्यक्तित्वाची यहाँ पे युगात् और प्रभात में तो और तो लास्ट सिमिलर आया है तेज, तेज प्रकाश, युग कालखंड आकाश गगन कलागुण अंगातिल कौशल्य प्रतिभा अलौकिक बुद्धिमत्ता प्रभात पहाट भव्य उत्तुंग प्रशस्त पटांगण मैदान बाग बगीचा मनोहर मनोवेधक आकर्षक आपुलकी जवळीक जिव्हाळा आपलेपणा सुवास सुगंध निरंतर अखंड अमूल्य बहुमल तन शरीर सुदृढ सशक्त नस क्षीर नाड़ी रगा रगात पूर्ण शरीरात, नव नवीन परिभाषा व्याख्या उन्नत उन्स श्रेष्ठ यहाँ पे आपको बहुत सारे सिनोनिम भी मिल जाएंगे अब नेक्स्ट चैप्टर हम लेने वाले हैं चैप्टर फोर आपन सारे एक आई होप आपको प्रश्नोत्तर में हिंद मराठी उत्तर का इंग्लिश ट्रांसलेशन ये पार्ट भी अच्छे से समझा होगा डू लाइक शेयर सब्सक्राइब और बोलते रही है हर हर महादेव